اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن العسكري عليه الصلاة والسلام صلاتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا دليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد واجعل فرجهم مخرجا بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين سلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والدين سلوى سابدا شفيع ذنوبنا وبالقاسم محمد المصطفى وشرف الأنبياء والمرسلين جي صلوا دعاء مالك كون مقام سادات عزام بھائیاں دا پرخلوص اہتمام خرچ اخراجات نظر نیاز قبول فرما مولا اس خاندان نو ہمیشہ آباد تے شاد بھائی دے مرحومین دے جتنے سادات مستورات اس دنیا تو ٹر گئے مالک انہاں دے درجات بلند شہدائے کربلا دا سایہ نصیب لالے اوراں دی سیدزادی مستور اماں بیمار ہیں بیمار کربلا دا صدقہ اللہ انہاں نوں شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے اللہ انہاں ساریاں نوں سادات نوں کروڑا رحمتاں نال نوازے مولا تو سارے عزت والے مومنین مومنات سادات غیر سادات دا دربار عالیہ چ ٹر آیا منظور تے مقبول کوئی مومن اس وقت تک موت نہ ویکھے جب تک وہ چوڑا دا زوار نہ ساڈے ملک پاکستان دے بہت بڑے عزادار جناب بھائی ملک فخر عباس اور بھائی زوار ساجد حسین بڑے دور تلا گنگ تو
ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰੀਕ ਅਜ਼ਾ ਹੋਣ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟੁਰਾਇਆ ਕਬੂਲ ਔਰ ਮੌਲਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮੁਸਤਕਬਲ ਰੋਸ਼ਨ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਾਲਿਕ ਕੌਨੋ ਮਕਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਧੀ ਅਤਾ ਕਰੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਧੀ ਦੇਵੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਬੇਟੀ ਦੇਵੇ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਧੀ ਅਮੀਰ ਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਗਰੀਬ ਹਰ ਧੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਾਈਂ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁੱਖ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਹਰ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਤ੍ਰਾਏ ਸ਼ਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੋ ਜਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਕਰ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤਲੇ ਤਲੇ ਆਇਆ ਵਧਾ ਜੇ ਸਹੁਰਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਸਿਹਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੋ ਸੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰਾ ਮੈਨੂੰ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਰ ਧੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਹਿਲੇ ਤ੍ਰਾਏ ਸ਼ਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਸਨੂੰ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜਦਾ ਭਾਵੇਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਅਮੀਰ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਹਰ ਧੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਤ੍ਰਾਏ ਸ਼ਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਾਨ ਜਦਾਂ ਉਹ ਬੇਟੀ ਬਣ ਕੇ ਅਤੇ ਪੇਕੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਇਹ ਮਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਧੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤ ਬਣਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਾਨ ਬਖਲੀਕ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਨੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੇਟੀ ਅਤੇ ਬਾਪ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲੋ ਰਹਿਮਤ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਾਨ ਦੂਸਰਾ ਸ਼ਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਾੜ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਕੱਛੀ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ 'ਚ ਫਰਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅਸਾਂ ਉੱਠੀਂਦੇ ਹਾਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਹੈ ਅਤੇ ਮਜਮਾ ਚਾ ਲੈਣੇ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਦੋ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਹਰ ਮਜਮੇ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਕੋਲ ਬੜੀ ਦੇਰ ਬਾਂਧਾ ਹਮ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਟੁਰ ਗਏ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਐਸੇ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਦੀ ਇਹ ਫਿਤਰਤ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਬੋਲਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਬਈ ਇਹ ਕੀ ਸੋਚ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਇਹ ਆਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਸਟਾਈਲ ਹੀ ਉਭੋ ਹੁਣ ਛੋਰਾਂ ਛਿਕਰਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਬੜੇ ਮੱਥੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਗਰ ਹੁਣ ਵਕਤ ਹੈ ਸਨ ਇਹ ਵਕਤ ਵਕਤ ਦੀ ਗੱਲ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੋਰ ਦੌਰ ਆਉਂਦਾ ਆਈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਆਈ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਕਰ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋ ਮਜਲਸਾਂ ਦੀ ਆੜੀ 'ਚ ਪੜਦਾ ਸਿਰਫ ਦੋ ਹੁੰਦੀਆਂ ਬਸ ਫੋਨ ਸ਼ੂਨ ਹੁੰਦੇ ਕੋਈ ਨਾ 1992 ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਮੁਹਰਮ ਪੜਿਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫੋਨ ਹੁੰਦੇ ਕੋਈ ਨਾ ਖਤੋ ਕਿਤਾਬਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਖਤ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਮਹੀਨਾ ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੂ ਮੁੜ ਜ਼ਾਕਰ ਡੈਰੀ 'ਚ ਆ ਕੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਵਾ ਤੋਂ ਹਿੱਕ ਦੇ ਪਹਿਲੂ ਟੁਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਬਈ ਦਮੀ ਦੋ ਮਜਲਸਾਂ ਪੜ੍ਹਨ 1992 ਮੇਰਾ ਖੈਰ 31 ਸਾਲ ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਕਰਬਲਾਈ ਸਰ ਬੜਾ ਵਕਤ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਵੱਤ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਇੰਨੀਆਂ ਫਜ਼ਾਇਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਫਜ਼ਾਇਲ ਖੈਬਰ ਦਾ ਅਤੇ ਕਸੀਦਾ ਖੰਦਕ ਦਾ
ना जड़ी मैं गल करें ना उसे कसीदा पढ़ हूँ। जो भाई हुक्म दिता है फजैल मैं वह पढ़ता पी हाँ, मैं साहब दूसरा पढ़ सा क्योंकि वह जिमें इन्हें आखे उन्नी करना है। पहला शान जदों वो बेटी बन के माँ प्यो दे घर आँदी है तो अल्लाह की तरफों शान लैके आँदी है जो ओ धी प्यो वास्ते रहमत होंगी। ते दूसरा शान जदा माँ प्यो उस बेटी दी सही परवरिश करे ते उसनू जिवें धीआं नू घर च रहण दा हक है ओ हक धी नू देवे ते उस दी उस दा ख्याल रखे ते जदा उहा बेटी सन बलूगत च कदम रख दिए फिर वह बीवी बनवेंदी है। ये दुआ शान है बीवी बन के अपने शौहर दे निस अधे ईमान दी मालिक बन दे। सुभान अल्लाह मेहरबानी बिस्मिल्लाह जिंदगी हो भी गुलाम हैदर। दो शान बोलो दो हो गए, एक प्यो वास्ते रहमत, दूसरा बीवी बन के शौहर दे अधे ईमान दी मालिक। ये मैं उस धी दी गल खड़ा करदा जेड़ी अली उन वली उल्ला पढ़दी है। बड़ी मेहरबानी मेहरबानी। पहले वो बेटी बाप वास्ते रहमत, दूसरा शान वो बीवी शौहर दे अधे ईमान दी मालिक, तीसरा शान भट्टी साहब उस धी दा ए है जो जदा वो बेटी बन के बीवी बनती है ते बीवी तू बाद जदा वो मां बनती है ता अपनी सारी औलाद दी जन्नत अपने पैरां तले रख। पहला शान बेटी प्यो वास्ते रहमत, दूसरा शान बीवी शौहर दे अधे ईमान दी मां, तीसरा शान मां औलाद दी जन्नत पैरां तले। कायनात दिया बेटियां एक पासे, मोहम्मद दी बेटी एक पासे। सुभान अल्लाह या अल्लाह मेहरबान। इस वास्ते कि ये वो बीबी है जेड़ी बेटी बन के उस बाप वास्ते रहमत बनी है जेड़ा खुद रहमत लिल आलमीन। ते जे ये बीबी जौजा बनी है तो उस शौहर दे अधे ईमान दी मालिक है जेड़ा खुद कुल्ले ईमान है। सुभान अल्लाह। बेटी बनी उस बाबे वास्ते रहमत जड़ा खुद रहमत तले लाग, बीवी बनी उस शौहर दे अधे ईमान दी मालिक जड़ा कुल दा कुल ईमान, ते जे मां बनी है तो उन्हां पुत्रां दी जन्नत पैरां तले रख दिए जेड़े आप जवाना ने जन्नत दे सरदार। सवान सवान अल्लाह ते इमाम हुसैन तुहानू वसा रखे। अज मैं कच्छी दियाँ को पंज छे मजलसा पढ़नियां तो ये पहली पढ़दा पिया, तबीयत मेरी नासाज आई, मैं घर घर पी आ रही हाँ, घरों मेरा ख्याल है मैं 12 बजे टुरे कि 12:30 बहरहाल वो हूँ आ गए हैं। गल्लां ये हैं जिहड़ियां मैं कर ली हैं, मौजू तुहानू बना दिता है कसीदे का, वो तो कसीदा सुनना। ए सैयदा ओ मलका है, ये भी पाक दा कसीदा। मेहरबानी सारे बोलो। सैयदा ओ मलका है बा खुदा, मलका है सैयदा मलका
मेहरबानी बाबा जी। बाकी कायनात दियां धियां दे नाल बीबी दे भी उह त्राए शान ने, मगर ए ओ शान है जेड़ा ना के नबी दी धी नूं नसीब होया, ना कहीं वली दी धी नूं। ओ केड़ा शान वीडियो तू पिछू जड़े बंदे बैठे हो तू तो मैं सुनते बैठे हो, मैं तो नहीं लगता सुते बैठे हो। उचा बोलो, बड़ी मेहरबानी मेहरबानी सही। अल्लाह इमाम हुसैन तो वस्सा रखे। मैं हमेशा कोशिश की है तारीख का नाल नाल सहारा लिया। बिल्कुल मैं सुनी सुनाई तो की थी के दिन उस वेले जहल लोग हैं होनी हैं ते अगा ही फैक्ट्रियां फैक्ट्रियां जाला जहलां दियां ओ फिर वो जहल होंदा है जेड़ा इन्हां नूं अपने जैसा समझ। उस वक्त दे कुछ जहल कट्ठे होके हजूर कोल आ गए, नौज बिल्ला रिश्ते वास्ते आए हैं, रिश्तेदारी करो, असा तो कुरेशी हैं। खुल्क दे मुल्क तो आया होया नबी, जी में बिल्कुल मौला ने महसूस नहीं किया, बिल्कुल बल्कि खन्ना पेशानी नाल हौले दिया फरमाया जहलो ये तुहानू पता है ना मेरी जुबान उस वक्त तक नुतक नहीं करती जब तक उसका अमर ना हो। भाई मुश्ताक शाह जी यूसुफ शाह जी में वो फिर उन्हें कहते हूँ मौला फरमाया हूँ इसे इसका रिश्ता उसे तय करना है जै इस बतूल बना के दुनिया दे। फिर जिब्राइल आ गया अल्लाह रसूल दस चा आख इन्हों अल्लाह प्या जाई तारा लासी ते जेड़े बुए ते लथा मेरी कनीज का रिश्ता उस गारे चो वतो वक्त आ गया शाम तू पहलू पहलू अगे मदीना मुनवर आई वतना मदीने नू मुनवर कर छोड़िया ए उते रोशनियां कर कर शमादान जल्दे पैन बोड़े बोड़ो दा दा मील तू मलूम होंदाई भाई मदीने दे उते रोशनी ते मारका ना दो के इत्थे तुरे ला के छता ते चढ़ गए सारे उम्मीदवार हैं जहल जो हैं इत्थे टंगे हुए ने इत्थे तारा लाना तारा लासी सारा मदीना इत्था ही टंगिया खला है अली मुसल्ले ते बैठे तारे बिस्मिल्ला तारे लहना शुरू कीता जड़े तारा लथा ते मदीने च वाह वैला मचया वाकई तारा लहंदा पिया है लहंदा पिया है। काफी सफर करा है जेले गल मशहूर हुई जो मदीना दे उत्तू तारा लथा आंदा है ते मेरी सैन ने मुसल्ले ते बह के तस्वीर शुरू की थी अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर चौथी मरतबा मेरी सैन पढ़िया अल्लाह अकबर। लोग आखे मदीने दी आधी ताई आ गई है
आसमान ते मदीने दी आधी तार आ गया है। बीबी तस्बीह दा रुख बदलिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बंदे आख्या मदीने दे उत्ते आ गया ते सैन पड़िया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सारे बोलो जेड़े बंदे तस्बीह सैयदा पढ़ते हो, जेड़े बंदे नमाज तस्बीह सैयदा पढ़ते हो, ये बीबी दी पढ़ी हुई तस्बीह। बीबी तारे दे लहन तू सफर शुरू करन ते पढ़िया अल्लाह अकबर, दरम्याने चाया पढ़िया अल्हम्दुलिल्लाह, जेड़े वेले मदीने दे उते आ गया फरमाया सुभान अल्लाह। तारा मदीने दे उतों आके रुक गया, हर बंदा वेख रिया उत्ते खला है, रब जाने किथे लासी। अल्लाह फरमाया जोहरा जी मालिक मेरा दा खालिका, ए अरबीन एहसान फरामोशन ए उठ मिजाजन ए बड़े भेड़न, तै सिद्धा अली दे बूहे ते नहीं वजना। मालिक क्या करा, फरमाया चक्कर ला तारे मदीने दे उतू। सारे बोलो तारे मदीने दे उतू सत चक्कर लाए। क्या सुनदा बैठा है, सत चक्कर ला के जोहरा जहरा दे बूहे ते आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो तारा आया, जेले तारा लथा इस बूहे ते मार के दे मुंह घोड़े हो गए। जेड़े अल्लाह नू मुतारिफ करवेंदन, जेड़े अल्लाह वास्ते अल्लाह वास्ते होवेंदन, उन्हां दा तारुफ खुद अल्लाह करवेंद, उन्हां नू तहफुज अल्लाह देंद। रसूल पाक अगर जवाब देवे ना हिक नू, अगे बड़ियां दुश्मनियां हैं, मोड़ दुश्मनी पाए जावे आ, ए अल्लाह तारे नू भेजिया ते तारे दरवाजे ते आके वंड कर छोड़ी। शान ना सके ना कहना बिन ते रसूल दा, बिन ते रसूल दा ढुकदा अली ना लहाई रिश्ता बदूल ना। सलामत रहो बिस्मिल्लाह जीवों पर। हरी मेहरबान अल्लाह बच्चे नु रंग लावी, मौला तुहानु वस्सा ते आबाद रखे। तारे आके वंड कीती शान फिर हाई रिश्ता बदलदा, ए जई शादी होई मेहंदी हूरा ने लोई, ए जई शादी होई मेहंदी हूरा ने लोई, जैंदा रिशाते पड़िया जैंदा रिशाता पड़िया किबरिया अपनिका है। बड़ी मेहरबान जी में मौला रंग लावे किथाई किथाई हो जाए पानी होंगे जेड़े फिल्टर हो ताइयो गले दा रड़ा कट दें। काला साई दे बार्डर वाले पासे वध्या से सियालकोट उपर आते रब जाने उथू की हो जिया घोट पीता से। ए ते भाई फखर दा बड़ा एहतराम करते हैं भाई साजिद दा, असा उठे भी इथे भी मेहरबानी इन्हों बड़िया ते लाला ते मैं तो मुड़बानी जो आसे मेरा दिल छुट्टी कर दे। अल्लाह कीता को चल पिया है
ਹੋਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋਵੇ ਸੀ। ਸਾਡੇ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ। ਔਰ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਧੀਆਂ ਤੇ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਘੋੜੇ ਮੂੰਹ ਲਿਆ ਉਹ ਐਸਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਤੇ ਚਾਰ ਤੇ ਖਲੋ ਰਹੀ ਹੋ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਹੀ ਤਾਂ ਰਸੂਲ ਸਾਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ। ਚਾਰ ਸਿਰਫ ਚਾਰ, ਚਾਰ ਸੌ, ਚਾਰ ਹਜ਼ਾਰ, ਚਾਰ ਕਰੋੜ, ਤੂੰ ਕੁਝ ਵਧਾ ਆਖਣਾ। ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਤੂੰ ਤਰਾਏ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਛੋੜਨਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਤਰਾਏ ਨਬੀਬੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦੇ। ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਮੰਨ ਲੈ, ਜਿਹੜੀ ਉਸ਼ਾ ਬੋਲੋ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਰ ਰੱਖੇ। ਜਿਹੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਾ ਰੱਖੇ। ਲਜਪਾਲੀ ਹੀ ਮਛੇ, ਹਾਂ 8 ਫਰਵਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਸਾਲਾਨਾ ਮਜਲਿਸ ਪਾਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾਈ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਮਹਿਤੀ ਕੋਲੋਂ, ਯੂਸਫ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ। 8 ਫਰਵਰੀ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਐਲਾਨ ਕਰਨਗੇ। 8 ਫਰਵਰੀ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਲਾ ਲਿਓ ਰੱਖੋ। ਅਤੇ 19 ਦਸੰਬਰ ਵੀ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਆਉਂਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਥਾਂ ਹੀ ਆਉਣੀ ਹੋਈ, ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਖਲਾ, ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦਾ ਜਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਯਾਦ ਜੀ 8 ਉੱਥੇ ਆਉਣੀ ਅਤੇ 19 ਇੱਥੇ ਆਉਣੀ, ਗਾਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਜੋ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਤਾਂ ਜੀਨੇ ਆ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਸ। ਲਜਪਾਲੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਲਜਪਾਲੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਲਜਪਾਲੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ। ਭਾਈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਖਲੀਕ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਜੋ ਲਿਖਵਾਵੇ ਜੋ ਮਿਟਵਾਵੇ, ਜੋ ਲਿਖਵਾਵੇ ਜੋ ਮਿਟਵਾਵੇ, ਲੋਹ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤਹਿਰੀਰ ਹੁਸੈਨ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅੱਲਾ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਾ ਰੱਖੇ। ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਜਬਾਤ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਵਾਜਿਬ ਹੈ ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਲਮਾ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ, ਉਹ ਹਰ ਕਹਿ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ, ਯਾਦ ਹੈ ਬੋਲੋ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ, ਯਾਦ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਯਾਦ ਹੈ। ਸ਼ੀਆ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਉਹਨੂੰ ਅਲੀਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਲਮਾ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੀ। ਮਗਰ ਮੇਰਾ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪੈਗਾਮ। ਅੱਜ ਮਜਲਿਸ ਚੋਂ ਤਹੀਆ ਕਰਕੇ ਉਠੀਵਣਾ,
जो जेले घर जावना है जेड़ा तुहाडा पेश नमाज होवे उसनू कलमा सुनावना है ओनू वुजू करके भी खावना है ओनू नमाज पढ़ के भी खावनी है ठीक है या किदाई कोई जेर जबर दा बड़ा ताला केस है चे मसलन मैं आखना अल्लाह शफा देवी तो ओदा मानना है बे अल्लाह तेनू मौत दे ते मैं आखना अल्लाह शिफा देवी तो ओदा मानना है अल्लाह तेन सेहत दे गल तो जबर दी आई बाबा हादिम शाह मगर वो जीवन नालू मरण हो गया सिर्फ एक जबर नाल इस तू वड्डी दलील तेन केड़ी देवन है भाई शफा माना मौत शिफा माना जिंदगी लगनी जेर आई लग जबर गई ता मैं आख्या है कलमा ही सुनावना है अपने मौल साहब नू नमाज का तरीका ही दसना है ताकि इसलाह कर सके ओ भाई मैं 6-7 साल दर से पढ़िया मलिक जी ते मैं कसम मौला दी होनी कोई मुश्किल मसलो है तो मैं मौल साहब नाल रबत कर लेना इधर भी कोई बेइज्जती जिंदगी जो ही है दो ही तो गल पढ़ना नमाज का रोवना वो नमाज का तरीका ही ठीक ना हो तो मुड़ कड़ा फायदा वो जरा कलमा है वह कहू नहीं भूलता क्यों जी नहीं भूलता ना बोलो चा जिमें मुसलमान नू आखरी साह ताई कलमा नहीं भूलता मैनू कलमे की कसम है कलमे वांगू आसिफ सच्चाई सब नू याद है मुर्दा है यजीद ते हुसैन जिंदाबाद बिस्मिल्लाह ऊंचा बोलो है दरी बड़ी मेहरबानी अल्लाह ते इमाम हुसैन तुहानू वसा रखे मौला तुहाडा टुराया कबूल फरमावे आओ जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह या अली मदद अल्लाह मुर्दा जी में देश अल्लाहुम्मा सल्ले अला बड़ी मेहरबानी साडे आजाई दुनिया के बहुत बड़े खतीब किबला मुंतजर मुर्तजा मेहदी साहब साडे बड़े मतलब नौजवान खतीब ते पढ़े लिखे यानी कौम का असासा एक होंदा है बईदू सुनी ते नाल दो अपनी रलाइया ते अली पंज एक होंदा है मेहनत बहुत बड़े बाप दे बेटे न अल्लाह ने जिंदगी दराज फरमाओ किबला हाफिज साहब दी मौला जिंदगी दराज फरमाओ मुर्तजा मेहदी साहब ते इन्हां तों पहले साडे कौम दे बड़े बेहतरीन बावकार बामियार शायर जनाबे सफदर भाई करबलाई साहब वह भी तशरीफ रखदे न ते मुड़ हुण तो मुड़ अखीर हो गई गल हुण उतां टप गई ने जो काज़मी साहब आ गए ने टप गई है ना गल उतां मेरे बिरा नूं सलवात दी छां तले मिंबर तक पहुंचाओ अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद आओ जनाब मौला सुख सेहत देवे माशाल्लाह जी माशाल्लाह रौनकां लग गई मजे आ गए शेर पूरा करिए असा तो लाले दी मन्नी है लाले आख्या है जेड़ा मौजू ने मेरे जिम्मे लाया ना मैं वो शुरू की खाना तवजो भाई मैं इमाम हुसैन अलैहि सलाम की गल की है मैं आख्या कलमा नमाज वुजू रोजा हर शाय ये मोमना च होंदी है ते हिको कलमा है जेड़ा कहीं नहीं भुलदा मुसलमान नू तां भुलदा ही नहीं ते जिवें कलमा नहीं भुलदा मैं कुरान ते हथ रख के आख्या है कलमे वांगू आसिफ सच्चाई सब नू याद है मुर्दा है यजीद ते हुसैन जिंदाबाद बिस्मिल्लाह ए
दुश्मनी मन गए जो हुसैन बहु वड्डा नवाब है। क्यों जी? शबीर तो वड्डा नवाब कोई नहीं, ना हाई ना हे वत ना होसी, जैंदी जन्नत जाती मलकियत होवे, जैंदे सम्मान दी जगह सैयदुल मलाइक जिब्राइल दे परोमिन, जैंदे खेडन दी जगह सैयदुल अंबिया हबीबे खुदा दी पुश्त होवे, जैंदी कदी खुदा न टाली होवे। इस तू वड़ा मैं दसो कोई नवाब किथा ही सुने होवी, किथा ही डिठा होवी। मैं पूरे मुल्क पाकिस्तान च इहो सवाल कीता है, मैं कहा जेड़ा वड़ा एडा सरदारां दा सरदार है, जेड़ा एडा वड़ा नफीस है, मैं हैरान हाँ कायनात च जदा अख वसदी है उसले हर कोई आदा है गरीब हुसैन। एडे वड़े सरदार नूं बंदे गरीब क्यों आदे? जाकरिये च अल्लाह जाने, बिस्मिल्ला रब जाने, बिस्मिल्ला नौकरा जाकरा हुसैन दी गरीबी दा केड़ा तर्जमा कीता है, शबीर दी गरीबी दा जेड़ा मैं तर्जमा कीता है, धी हुसैन दी हुसैन वांगू बेकफन होई, रसिया लाए न सकिया रसिया डाली। भलाई भला नौकर नौकर सैयद, बिस्मिल्ला लाला लख लख दफा नौकर भला हुई, धी हुसैन हुसैन वांगू बेकफन होई, आए रसिया लाए न सकिया रसिया लाए, धी हुसैन दी हाथ ना जोड़े करो नौकर, रसिया लाए न सकिया रसिया लाए, इन दी रोल गई कै दिन होल गए, आए सैयद नौकर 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 हाथ ना जोड़ो नौकर नौकर, धी हुसैन दी हुसैन वांग कफन होई, रसिया लह न सकिया रसिया, इन दी रोल गई कै दिन होल, आए आए मिट्टिया बिच रोल गई तस्वीर हाय। अल्लाह भला करी जी, इन दी रोल गई कै दिन होल गई, हाय मिट्टिया बिच रोल गई तस्वीर हुसैन, नौकरा धी हुसैन हुसैन वांग बेकफन होई, रसिया लह न सकिया रसिया लाल, इन दी रोल आए कै दिन होल गई, सदके फिर पढ़ दियो, क्यों आते लो गरीब हुसैन, जेड़ी हुसैन दी गुरबत दी मैनू समझ आइए, धी हुसैन हुसैन वांगू बेकफन होई, रसिया लै न सकिया रसिया नाल ही दफन, इन दी रोल गई कै दिन होल, इन दी रोल बाबा तेरे कातला दिया धियां, बीबी दे नाते नाराज नहीं होना, बस मैं अपना टाइम बल्कि ज्यादा पढ़ चुका। बाबा तेरे कातला दिया धियां तकिए लाओ के सुतियां पईयां, बाबा मैं को नींद्र नहीं आंदी, बाबा मैं समदियां कदी मेरा एक कन दुखदा है कदी मेरा एक कन, बाबा अकबर दा वारसा मैं को नाल लै वने, बाबा जी तू सारा
19 सिपाही आओ के दस ऐसा कोई नौकरी नहीं कर सकते क्यों हाय मैं सदके जाऊं जिंदा उन्हें बीबिया रोनियन एक बच्ची है जनू बाबे नाल कोई वखरा प्यार रात तो हद हो गई है राती एडे वडे वहन की तरस अल्लाह दार्श हलन पै गई है सानू भावे मार छोड़ असा हुण बिल्कुल नौकरी नहीं करते इमौला सजाद को सड़ा कौन है जड़ी जिंदा उन्हें चरोंदी है दीवार हलदियां सैयदा दा कोई है के नहीं नहीं वो कौन है जड़ी बाबे का ना चौ के रोंदी है सैया दादा मैं गरीब दी भेड़ ये सारी सारी रात क्यों रोंदी है फरमेंदर बाबा जो निस मिलदा यादा जे मैं बाबे का सर देवा तो ना रोसी फरमेंदर मेरा वादा है ना हो सी ना रो सैया दादा जदा मेरी भेड़ बाबे वेखना है मैं वादा करे ना मर वैसी हथा भेण का भेण निलावन वास्ते बाबे का सर चाई आंदा जड़े वेले जिंदा उनके बूहे ते पहुंचे अल्लाह दा अर्श हल गया अचानक हथा ते तेरे गरीब इमाम अखा खोलियां सजा दहाड़ी चिट्टी हो गई सदके सदके भला हुई राधी रामे लाला हुक्म जो कीता ही फूड़ी जो भी छाई आई मैं एक वैन डेट होर कर दा मैं अपने फेरावान मिंबर देना बाबा कसम इमाम जमाना दी जड़े वेले घर जिंदा होने च पहुंचे बीमार हकल मारिए अमर रबाब जी बाकर जीवी मेरी भेण किन गई बीबिया दी तू दरबार गया मैं मौजजा दिठा है सर चावे जे मातम करना ही था बीमारा दा केड़ा मौजदा बीबिया दी है तेरी भेण मासूमा जिंदा उन्हें टुरना शुरू की दे मैं वेदी बैठी आई टुरदी भी आई रोंदी भी आई हौले हौले कोई गल्ला ही करे नहीं आई मैं दुआ मंगदी रही हां इंशाल्लाह खैर होवे अचानक तेरी भेण दीवार नाल लग के मिट्टी ते बह गई है सजाद भावे उन्दे कन दुखदे रहे दीवार नाल सर ला के सम गई है हाय मगर सजाद सजाद गल ए वेखण वाली है जै बाबा कुसदा डिठा हाई ते वत नहीं सुती ओ अज सुती लाजा सुती ते अजा तेरी फुफी नमाज पढ़दी खड़ी आई तेरी भेण तड़प गई उठी के जिंदा उन्हें भज पई है बाई वदा क्या दिया अकबर दा वास्ता ही मैनू नाल लई वन मैनू कैद खा गई है हुण मैं थक पई हां मैं भज के चाहे हां ना लै कै कु सड़े दी वदिया दी आई थाई मेरा बाबा आया वदाई मैं डिठा है सीने नाल असगर आई पासे नाल अखबार आई मैनू आदा ही ना रो तै कु घिनण मैनू एक सहरा दा वास्ता ही मैनू एक सजाओ तेरी गल जिंदान हला दिंदा है हां मां हुक्म करो बीबिया दी एक एक बीबी कोल गई फुफियां मावां चाचियां दे सामने हथ बंदी रही है अल्लाह दा वास्ता ही ने मैं हुसैन दी धीआं तुहाडी बिनत करनी आ सारियां बीबियां मेरी मां कोल कठियां हो जाओ बारह बीबियां कठियां हो गईयां बतुना पूछे मासूमा आखना क्या चाली हाथ बन क्या दिए तुहानू मेरी यतीमी दा वास्ते दुआ वास्ते हाथ चाहो सारिया बीबिया दुआ वास्ते हाथ चाहन मासूमा केड़ी दुआ मंगदी है आदि आई मंगो दुआ शालाज मैं बाबे दो लगी जाओ हुण मैं थक पई हां मैं कु कैद खा
सदके सदके हलो भी नौकर सैयद नौकर सैयद फरमाइंदे हुण किधे गई ओ वेख इट दा सिराणा बना के भेण दे सीने ते बाबे दा सर रखे गुलाम इधर इत्थे जिवे सुती पई आई नू बाबे दा सर चायस इथू चा के मुंह ते रखेस लबां ते लब रखेस बाबा करबला तू शाम ताई ना मौका मिलिया ना तेनू हाल सुना सकिया बाबा ला जाने मैं चौखे सहवां दी मेहमान आए बाबा एक बार अखी खोल मेरी गल दा जवाब दे हुसैन दियां अखां वस्तियां पईयां मगर खुलदियां नहीं आदिए बाबा तेरे अकबर दी कसम मैं सवाल करना है ते जवाब दे मिला है उसके बाद मैं मर वंजना है अच्छा बाबा मैं सुतिया नहीं मैं उठी के पूछ दिया उठी बैठी है सारे इंज करके आ दिया बाबा जदा 57 साल दी उम्र च तेनू शिमर कुठा हाई ते इस दुनिया ते 57 साल गुजारिया भी बाबा 57 साल च कभी दिखा हो भी या सुनिया हो भी फुला मुल्क च एक बच्ची है जिंदी उम्र 4 साल है सर दे वाल सुहे सैयदा दे नहीं मासूमा दी मैं दो देख मैं 4 साल दी बुढ़ी बाबा मेरी कमर टूट गई है मेरे सर दे वाल सुहे इस वेण दे बाद हुसैन निधि मर गई सज्जा बिठा है तभे लब हल्दे पे आखो हाय मा